आज हम आपको अपनी फैक्ट्री पे विजिट करवा रहे हैं और ये हमारी कटिंग सेक्शन है। तो आज हम आपको अपनी कटिंग सेक्शन में दिखा रहे हैं कि आज क्या चल रहा है कटिंग का। तो आज हम जो फर्स्ट लेयर है यहाँ पे जो हमारी कटिंग हो रही है, ये आप देख सकते हैं 240 जीएसएम में ओवर साइज टी शर्ट्स मेंस का बन रहा है। और जैसे कि आपको पता होगा कि विंटर वियर स्टार्ट हो चुका है, तो हम लोग अभी हुड्स की देख सकते हैं। हुड्स की भी प्रोडक्शन चालू हो चुका है हमारे यहाँ पे। और हाई क्वालिटी फैब्रिक में आपको ये विंटर वियर के लिए हुड्स का भी मैन्युफैक्चरिंग चालू कर चुके हैं। और ये यहाँ पे देख सकते हैं कि टी शर्ट का भी, साथ में टी शर्ट का भी काम चल रहा है। तो ये डेली बेसिस पे हमारे यहाँ पे कटिंग जो है, जो यहाँ पे कटिंग प्रोसेस होता है, कटिंग होते ही रहता है। और साथ में हमारे जस्ट बगल में ही हमारी फिनिशिंग स्टिचिंग यूनिट, जहाँ पे हमारी कटिंग के बाद ये माल उठ के जाता है स्टिचिंग में, जहाँ पे आपको स्टिचिंग हम दिखाएंगे कि अभी हमारा स्टिचिंग क्या चल रहा है। तो दोस्तों अब हम आ गए हैं अपने स्टिचिंग सेक्शन में, जहाँ पे कि अभी आप, जैसे कि हमने बताया था कि विंटर सीजन स्टार्ट हो चुका है। और इस विंटर सीजन में हुड्स का काफ़ी ज़्यादा काम हमारे यहाँ पे स्टार्ट हो चुके हैं। आप ये देख सकते हैं यहाँ पे हमारे हुड्स के काम में कि अभी ये सारे कलर्स के हुड्स चल रहे हैं। आप ये देखिए, ये अभी एक रेडी हुआ है, अभी ये ब्लैक कलर का हुड्स है 350 जीएसएम कॉटन फ्लीस के अंदर में। एक ये ब्लैक कलर चल रहा है अभी, एक और एक ये क्रीम कलर में। ये अभी अधूरा काम है, पूरा काम कंप्लीट हुआ नहीं है। तो ऐसे ही बल्क में हमारे यहाँ पे पर डे डेली बेसिस पे कटिंग से लेकर के स्टिचिंग एंड फिनिशिंग डिपार्टमेंट भी हमारे पास, जो फिनिशिंग करके पूरा पीस को फाइनल करके हम कस्टमर तक पहुंचाते हैं। अगर आपको भी अपने ब्रांड बिल्डअप करवानी है, आपको कुछ भी नहीं करना है, हमसे डायरेक्ट स्क्रीन पे नंबर आ रहा होगा, उस पर कॉल कीजिए। हम आपके हर चीज़ जो भी आप डिमांड करते हैं, टी शर्ट बनवाना हो, लोवर बनवाना हो, पैंट बनवाना हो, हुडी बनवाना हो, स्वेट शर्ट बनवाना हो, वो एवरीथिंग आपको यहाँ से मिल जाएगा। और रीजनेबल प्राइस पे, फैक्ट्री प्राइस पे, जो आप आराम से अपने ब्रांड को बिल्डअप कर सकते हैं। यहाँ तक कि आपको प्रिंट करवानी हो अपने पीसेस के ऊपर में, जैसे कि कोई स्किन प्रिंट करवाना चाह रहा हो, कोई डीटीएफ प्रिंट करवाना चाह रहा हो, कोई पफ प्रिंट करवाना चाह रहा हो, कोई सप्लीमेशन प्रिंट करवाना चाह रहा हो, कुछ भी किसी भी तरह की प्रिंट करवाना चाह रहे हैं, तो वो भी आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। सिंपल सी मैटर यह है कि आपको अगर ब्रांड बिल्डअप करना है, कुछ भी करना है, तो आपको सिर्फ सोचना इतना है कि हमें सेल क्या करनी है और कहाँ पे करनी है। इतनी सी आपका काम होगा, उसके बाद आप सब कुछ हमारे ऊपर छोड़ दीजिए। आपको अगर ब्रांड रजिस्ट्रेशन करवाना हो, जीएसटी रजिस्ट्रेशन करवाना हो, यहाँ तक कि आपको क्या बोलते हैं, ब्रांड के ऊपर में ब्रांड लेबल्स, ब्रांड टैग्स, वॉच केयर्स, एवरीथिंग आपको यहीं पे मिल जाता है। आपको सिर्फ बताना है कि भैया मेरे को ये चीज़ करवानी है। आप वो सब कुछ हमारे ऊपर छोड़ दीजिए। आप सिर्फ इतना सोचिए कि हमें सेल करनी है और अपने ब्रांड को कैसे आगे बढ़ानी है। हम आपको सब कुछ मिनिमम एमओक्यू के साथ में करके यहाँ से प्रोवाइड कर देते हैं। तो जब भी कुछ भी बनवाना हो तो आप हमसे कांटेक्ट कीजिए। कांटेक्ट नंबर हमारे स्क्रीन पे चल रहा है। और हम लोग जो है दिल्ली में द्वारका बेस फैक्ट्री पे, द्वारका मोड़ पे हमारी फैक्ट्री चलती है। आप हमें कॉल कीजिए, आइए हमारी फैक्ट्री विजिट कीजिए, अपना जो भी कुछ है आप एक बार बताइए। आपके साइज चार्ट बनवाना हो, पैटर्न बनवाना हो, सब कुछ एवरीथिंग हम यहाँ से रेडी करके आपको देने वाले हैं। और आपके ब्रांड से बना के देने वाले हैं, आपके मन के हिसाब से बना के देने वाले हैं। आप जैसे बोलते हैं वैसे ही बना के यहाँ से आपको प्रोवाइड करते हैं। तो ठीक है दोस्तों, जैसे मैंने अभी आपको दिखाया है कि हमने कटिंग डिपार्टमेंट में कि आज का क्या कटिंग चल रही है, स्टिचिंग डिपार्टमेंट की आज की स्टिचिंग क्या चल रही है, वैसे हम अभी आपको अपना फिनिशिंग डिपार्टमेंट पे ले जाएंगे, जहाँ पे फिनिशिंग क्या हो रही है। डेली बेसिस का हमारा वर्क है, हम डेली करते हैं। आपको भी कुछ भी करवाना हो, चाहे ऑनलाइन ऑफलाइन, आप हमसे कांटेक्ट कीजिए, हम आपको सारी सुविधा यहाँ से प्रोवाइड कराते हैं। कुछ स्टाफ लोग जो है सो अपनी थ्रेड कटिंग, धागा कटिंग पीस के अंदर जब स्टिचिंग से आता है तो उसमें कुछ धागे वगैरह छूट जाते हैं या कुछ स्पॉट्स मिलते हैं या कुछ भी होते हैं। तो उसके लिए हमारी ये आंटी जी है जो कि पीस की पूरी तरीके से फिनिशिंग के साथ में धागा कटिंग करती है। आप देख सकते हैं पीस के अंदर से एक एक थ्रेड, जो एक्स्ट्रा थ्रेड होते हैं उसको रिमूव किया जाता है। उसके बाद देन ये जब काम कंप्लीट होता है तो फिर हम ये प्रोडक्ट मूव होकर के हमारे प्रेसमैन के पास जाते हैं, जो कि हमारे प्रेसमैन एक एक पीस को यहाँ पे प्रेसिंग करते हैं, बड़े ही बारीकी तरीके से बैठा करके। ये
प्रेसिंग, देन उसके बाद पीस आ जाते हैं हमारे चेकर के पास में, जो हमारी मैडम जी यहाँ पे चेक करते रहते हैं उसकी मेजरमेंट परफेक्ट आया कि नहीं आया, इसके अंदर में कोई स्पोर्ट्स वगैरह तो नहीं है या कोई किसी तरह की सूज तो नहीं है। तो ये फाइनल चेकिंग करने के बाद में ही फिर इसकी प्रोसीजर होता है पूरी पैकिंग का। जो पैकिंग होने के बाद में इस टाइप से कुछ प्रोडक्ट जो है सो अलग अलग प्रोडक्ट की जो है सो रेडी होने के पोजीशन पे आते हैं, और ये रेडी होने के बाद में फिर कुछ इस टाइप से कार्टन बॉक्स होते हैं जिसके अंदर में हम लोग पैक करके अलग अलग ब्रांड्स को हम लोग डिस्पैच करते हैं। तो दोस्तों आज मैंने आपको ये दिखा दिया, अपनी पूरी फैक्ट्री विजिट करवाया है आपको कि कैसे क्या क्या प्रोसेस हम लोग काम करते हैं। तो दोस्तों अगर आपको अपनी ब्रांड के लिए कुछ भी बिल्डअप करवानी हो, विंटर वियर आ रहा है तो जैसे मैंने विंटर वियर से प्रोडक्ट के रिलेटेड बताया, स्वेट शर्ट्स, हुड्स, जोगर्स या फिर आपको पैंट्स, कुछ भी बनवाना हो तो आप हमसे कांटेक्ट करें। जैसे भी क्वालिटी, जो क्वालिटी आप बोलते हैं वो हम हर क्वालिटी प्रोवाइड करते हैं, और सारे क्वालिटी वाइज हम आपको कलर भी अवेलेबल करवाते हैं। आप जो जो कलर पसंद करते हैं, ईच आइटम में मोर देन 30 to 50 कलर्स आपको हम प्रोवाइड करते हैं। आप बताइए किस कलर्स में, किस फैब्रिक में आपको प्रोडक्शन करवानी है। ब्रांड लेवल की जैसे बताया था मैंने, ब्रांड वॉश केयर का बताया था, वो भी आपको कुछ टेंशन लेने की जरूरत नहीं। आपको सिर्फ बताना है भैया ये मेरा ब्रांड लोगो है, आप मुझे इस टाइप से लेबल बनवा दीजिए, वो भी बन करके आपके पीस पे लग करके हम आपको डिस्पैच करवाते हैं यहाँ से। तो अगर दोस्तों अगर आपको कुछ भी प्रोडक्शन करवाना हो अपने ब्रांड से रिलेटेड तो हमसे कांटेक्ट जरूर करें। ये नंबर दिया गया, जैसे कि मैंने दोबारा भी बोला था आपको कि हमारी कंपनी दिल्ली बेसिस है, द्वारका मोड़ मेट्रो स्टेशन, नियर अबाउट द्वारका मोड़ मेट्रो स्टेशन पड़ता है। आप हमें कॉल करें और अपना ऑर्डर हमें ज़रूर दें। हम आपको डेली बेसिस पे अपनी प्रोडक्शन हाउस की विजिट करवाएंगे और बताते रहेंगे कि हम लोग आजकल किस किस ब्रांड के लिए और क्या क्या बना रहे हैं। आप उसको देखते रहें और अपना योगदान हमें देते रहे। और हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब जरूर करें, और फॉलो करना है तो आपको नई नई जो डिटेल्स है वो आपको मिलता रहेगा। थैंक यू दोस्तों।